यह है अल्लाह का बनाया दुनिया का सबसे छोटा बंदर, जो एक उंगली से भी छोटा होता है। दूर से दिखने वाले इस बंदर का नाम है पिग्मी मार्मोसेट। इस बंदर के फैक्ट आपके होश उड़ा देगी। दरअसल ये बंदर दक्षिण अमेरिका के पश्चिम अमेज़न बेसिन में पाया जाता है। ये बंदर इतना छोटा है कि आपकी हथेली में भी आराम से बैठ सकता है। इसकी लंबाई सिर्फ 4 से 6 इंच होती है और वजन सिर्फ 100 ग्राम यानी एक चॉकलेट बार जितना। और सबसे मजेदार बात, ये छोटे से बंदर की पूंछ उसके शरीर से भी लंबी होती है। मतलब इसकी पूंछ लगभग 8 से 9 इंच तक होती है, जिससे ये अपने छोटे शरीर के बावजूद बैलेंस बनाए रखता है। और ये अपना सर 180 डिग्री तक रोटेट कर सकता है, जिससे ये खुद पर हमला करने वाले दूसरे जानवरों को आसानी से देख पाता है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला है।